Hello, good morning, friends. Welcome to our YouTube channel Ideal Competition Academy पांडेपुर वाराणसी। यहाँ हम आपको डेली करंट अफेयर्स के 10 क्वेश्चंस अपडेट करते हैं और हमारे इस चैनल पर करंट अफेयर्स के साथ साथ मैथ्स की भी वीडियोस डेली अपडेट होती हैं, तो जो कि आपकी सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी में आपको काफ़ी मदद करेगी। तो आप हमारी दोनों वीडियोस को टाइम से देखें। तो आज हम लोग 2 फरवरी 2020 के करंट अफेयर्स के 10 क्वेश्चंस देखेंगे। देखते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन क्या है। सुनीता चंद्रा का हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित थीं? ए क्रिकेट, बी कुश्ती, सी हॉकी, डी बैडमिंटन। तो आपका ऑप्शन है सी हॉकी। सुनीता चंद्रा भारतीय महिला हॉकी टीम की एक पूर्व कप्तान थी और वह अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित भी थी। तो आपका आंसर था हॉकी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2। कौन सा देश विश्व का दूसरा सबसे बड़ा हथियार उत्पादक देश बन गया है? विश्व का दूसरा सबसे बड़ा हथियार उत्पादक देश। ए पाकिस्तान, बी अमेरिका, सी चीन, डी कतर। आंसर होगा सी चीन। तो स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुसंधान संस्थान यानी SIPRI की रिपोर्ट के अनुसार चीन विश्व का दूसरा सबसे बड़ा हथियार उत्पादक देश बन चुका है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के पीछे है और रूस से आगे है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने एक पुस्तक रिलेटलेस का विमोचन किया। यह पुस्तक किसकी आत्मकथा है? ए अरुण जेटली, बी लाल कृष्ण आडवाणी, सी इंद्र कुमार गुजराल, डी यशवंत सिन्हा। आंसर होगा डी यशवंत सिन्हा। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने यशवंत सिन्हा की आत्मकथा रिलेटलेस का हाल ही में विमोचन किया और यशवंत सिन्हा एक पूर्व भारतीय प्रशासक, राजनीतिज्ञ और प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के अधीन पूर्व वित्त मंत्री यानी 1990-91 में वो पूर्व वित्त मंत्री भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4। प्रलय पीड़ितों की स्मृति में अंतर्राष्ट्रीय स्मरणोत्सव दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ए 25 जनवरी, बी 31 जनवरी, सी 27 जनवरी, डी 26 जनवरी। आपका आंसर है सी 27 जनवरी। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मृति दिवस 27 जनवरी को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई प्रलय की त्रासदी को याद करते हुए एक अंतर्राष्ट्रीय स्मरणोत्सव दिवस के रूप में मनाया जाता है 27 जनवरी को। और इस वर्ष का विषय ऑशविट्स के बाद 75 वर्ष वैश्विक न्याय के लिए प्रलय शिक्षा और स्मरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5। हाल ही में टेक महिंद्रा ने किस शहर में गूगल क्लाउड उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की है? ए दिल्ली, बी आंध्र प्रदेश, सी उड़ीसा, डी हैदराबाद। आंसर है डी हैदराबाद। डिजिटल परिवर्तन प्रदाता टेक महिंद्रा इसने हैदराबाद में वैश्विक स्तर पर उद्यमों का डिजिटल परिवर्तन करने के लिए एक समर्पित गूगल क्लाउड उत्कृष्टता केंद्र, जिसे हम बोलते हैं COE की स्थापना की है। और COE उद्यमों को महत्वपूर्ण कार्यभार को गूगल क्लाउड में स्थानांतरित करने के लिए और डाटा इंटेलिजेंस और डाटा एनालिटिक्स का समाधान विकसित करने तथा कार्यस्थल उत्पादक में सुधार करने के लिए सहायक है। और टेक महिंद्रा के वर्तमान CEO कौन है? वो है CP गुरनानी। टेक महिंद्रा के वर्तमान CEO CP गुरनानी है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। बीटिंग द रिट्रीट समारोह किस शहर में आयोजित किया जाता है? ए दिल्ली, बी लखनऊ, सी गोवा, डी नागपुर। तो बीटिंग द रिट्रीट समारोह नई दिल्ली में
मनाया जाता है या आयोजित किया जाता है? यह प्रत्येक वर्ष 29 जनवरी को ऐतिहासिक विजय चौक पर मनाया जाता है दिल्ली में। इस समारोह में सेना के तीनों अंग यानी भारतीय थल सेना, भारतीय नौसेना और भारतीय वायु सेना के बैंडों द्वारा नई दिल्ली के विजय चौक में प्रदर्शन किया जाता है और यह 1950 के दशक से शुरुआत हुआ है। इस समारोह की शुरुआत कब से हुई है? 29 जनवरी 1950 से। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7। भारतीय रेलवे ने किस शहर में भारत का पहला सरकारी से अपशिष्ट से ऊर्जा उत्पादन संयंत्र प्रारंभ किया है? ए रतलाम, बी दिल्ली, सी भुवनेश्वर, डी ईटानगर। तो आंसर है सी भुवनेश्वर। भारतीय रेलवे ने पूर्वी तट रेलवे में भुवनेश्वर में मानचेश्वर कैरिज रिपेयर वर्कशॉप में देश के पहले सरकारी अपशिष्ट से ऊर्जा उत्पादन संयंत्र का शुभारंभ किया है और इस अपशिष्ट से ऊर्जा उत्पादन संयंत्र की क्षमता प्रतिदिन 500 किलोग्राम है। प्रतिदिन 500 किलोग्राम अपशिष्ट है। यह अपशिष्ट से ऊर्जा उत्पादन संयंत्र पॉलीक्रैक नामक एक पेटेंटकृत प्रौद्योगिकी का उपयोग करता है जो कई तरह के अपशिष्ट को हाइड्रोकार्बन, तरल ईंधन, गैस, कार्बन और पानी में परिवर्तित करने वाली विश्व की पहली पेटेंटकृत विषम उत्प्रेरक प्रक्रिया है। और प्लास्टिक और ई प्लास्टिक या ई अपशिष्ट सहित सभी प्रकार के अपशिष्ट को हल्के डीजल तेल में परिवर्तित किया जा सकता है और जो भट्टियों को प्रज्वलित करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो आपका आंसर है सी भुवनेश्वर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। किस शब्द को वर्ष 2019 के ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द के रूप में नामित किया गया है? ए नारी, बी संविधान, सी आपातकाल, डी नारी शक्ति। आंसर है बी संविधान। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस यानी OUP ने संविधान को वर्ष 2019 के ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द के रूप में नामित किया है और वर्ष 2019 का ऑक्सफोर्ड शब्द जलवायु आपातकाल है। ऑक्सफोर्ड ने हिंदी शब्द के रूप में संविधान को शामिल किया है या नामित किया है। उसके अनुसार संविधान का अर्थ है कि मूलभूत सिद्धांतों का एक निकाय या स्थापित मिसालें जिनके अनुसार एक राज्य या अन्य संगठन को शासित माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का आयोजन ऊर्जा और संसाधन संस्थान यानी टेरी ने किस शहर में किया है? ए दिल्ली, बी राजस्थान, सी गोटेगांव, डी रायपुर। तो विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है और यह एक वार्षिक कार्यक्रम है जिसका आयोजन कौन करता है? टेरी करता है। ऊर्जा और संसाधन संस्थान टेरी द्वारा यह आयोजित किया जाता है और यह 2001 से आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है, भारतीय नौसेना ने मेडागास्कर में आपदा राहत प्रदान करने के लिए कौन सा ऑपरेशन प्रारंभ किया है? ए आपदा, बी सुनैना, सी वनीला, डी मदद। तो आंसर है सी वनीला। चक्रवात डायने कौन सा चक्रवात है? ये भी पूछ सकता है। तो चक्रवात है डायने द्वारा मचाई गई तबाही के बाद मेडागास्कर की प्रभावित जनसंख्या को सहायता प्रदान करने के लिए यह ऑपरेशन वनीला स्टार्ट किया गया है और मेडागास्कर के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं क्रिस्टियन नत्से और मेडागास्कर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप देश है। तो मेडागास्कर से रिलेटेड दो बातें मैंने आपको बताई कि मेडागास्कर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है, दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है
और इसके प्रधानमंत्री हैं क्रिस्टियन रत्से। यहाँ पर डायने चक्रवात आया है और जिससे बचने के लिए वनीला ऑपरेशन का प्रारंभ किया गया है, यानी आपदा राहत के लिए। तो ये थे आज के हमारे करंट अफेयर्स के 10 क्वेश्चंस। कल हम लोग फिर से अपनी नई वीडियो के साथ आएंगे और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय, हैव ए नाइस डे।